Assalamualaikum and a very warm welcome to the ADDA family. Hope you all are doing great. हाँ तो भाई आज हम कहाँ जा रहे हैं डे 2 गबाला की तरफ जा रहे हैं। ट्रेन का हिल स्टेशन है और बाकों से 210 मीटर और कल शदाब की तरह आज का टेम्परेचर थोड़ा कम है। यहाँ थोड़ा कम है। यहाँ की एक्टिविटीज़ में केबल कार और इस तरह की चीज़ें हैं कि हमें शदाब में नहीं मिलेगी। और गबाला के लिए काफ़ी समय है, काफ़ी इंटरेस्टिंग प्लेस है। तो लेट्स सी, चलते हैं, देखते हैं कैसे। और इसमें यहाँ बर्फ़ मिलने वाली है। बर्फ़ का तो टेम्परेचर ऐसा है ना कि कल हम अपने बागों से जब स्टार्ट किया था तो हमारे बागों में ही -1 था। मॉर्निंग में बर्फ़बारी थी। हम जब शदाब गए थे तो -6, और जब आगे गए तो -10 तक चला गया था। आज बागों में 6 टेम्परेचर है। तो अभी तक रास्ते में तो हमें कहीं पे भी नहीं बर्फ़ गिरी भी ज़रूर है, लेकिन टेम्परेचर इतना नहीं होगा। तो फोरकास्ट है वो तकरीबन वहाँ पे 1 की है, 1 और 2 सेंटीग्रेड की। अल्लाह करे वेदर चेंज हो जाए और एकदम बर्फ़ होने गिरने लगे तो मज़ा आ जाए। अचानक तूफानी बर्फ़। हाँ, नहीं भी मिली तो भी कोई ऐसी बात नहीं है, क्योंकि कल हमने बर्फ़ से ठीक ठाक मज़े लिए और बहुत भाई वाट लग गई थी। तो सही है अगर इतना भी रोज बर्फ़। हाँ आज थोड़ा चेंज हो जाए। हाँ। और आपको क्या लगता है कि वहाँ यहाँ पर जो है बर्फ़ नहीं होगी अगर, तो क्या चीज़ है? आई मीन ग्रीनरी है, क्या है? हाँ, बर्फ़ के अलावा मैं खुद पहली दफ़ा जा रहा था तो देखूंगा वीडियो में जितना देखा है तो उस नहीं, व्हाट डू यू एक्सपेक्ट अबाउट इट? आई मीन मतलब हिल एरिया है और माउंटेन्स हैं, ग्रीनरी है। क्या हमने सुना है कि समर में जो है बहुत ज़्यादा हसीन होता है अपनी ग्रीनरी की वजह से। और मुझे जाहिर सी बात है कि लैंडस्केप और ये सब इतने खूबसूरत है। So, अब ये चल के देखते हैं कि उन्होंने जो केबल कार या जैसे कल रोलर कोस्टर की एक्टिविटी थी, शायद उस तरह का कुछ अगर किया हुआ है तो हो सकता है कि मज़ा आ जाए। अब ये तो जाने के बाद ही एक्सप्लोर करना पड़ेगा कि क्या क्या एक्टिविटीज़ हैं। और कल की तरह कुछ एक्टिविटीज़ में जो है वो टाइमिंग्स का कोई इशू तो नहीं होगा? व्हाट डू यू थिंक? टाइमिंग का इशू होना चाहिए क्योंकि सनसेट जो है वो तकरीबन बिफोर सनसेट की एक्टिविटीज़ होंगी सारी। बिफोर सनसेट। और सेकेंड ये कि जो कल मैंने उनकी मैनेजमेंट की टाइमिंग देखी कि वो अपना सिस्टम जो भी उनका बिलिंग सिस्टम था वो 4 बजे क्लोज कर रहे थे और अपनी एक्टिविटीज़ के लिए उन्होंने कहा था कि 5 साढ़े 5 बजे तक उसको क्लोज कर रहे थे। तो देखते हैं कि हो सकता है कि वो वेदर की वजह से उसको मेनटेन कर रहे हैं, स्केड्यूल कर रहे हों। अब गबाला के अंदर अगर हो सकता है इतनी सर्दी ना हो, सनसेट भी अगर जो है वो 6:30 तक होता है और वेदर सही रहता है तो हो सकता है कि वो उसी हिसाब से अपनी जो भी उनका ऑफिस है और टाइमिंग्स को मैनेज करें। और जैसे कल हमने देखा था कि जब तुम रोलर कोस्टर जब तुम जिप लाइन करके गई थी तो उस वक्त तक वेदर ऐसा था, इतनी ज़्यादा फॉग कुछ दिख नहीं रहा था, कुछ नहीं दिख रहा था। इवन कि मैं तुमको जब जिप लाइन तुम करके उतरी और तुम कहाँ से आई थी मुझे नहीं पता था, बस मैंने देखा कि एक शेडोज है, हाँ शेडो में से चलती हुई आ रही हो तो मैंने गैस किया कि हाँ यार यहाँ से आ रही है। इनफैक्ट मैं तो इस एरिया को रिकॉग्नाइज नहीं कर पा रही थी एंड आई वाज डाउटिंग दैट गाय दैट ही इज टेकिंग मी फ्रॉम अदर वे एंड आई वाज लाइक वेयर आर यू टेकिंग मी? आई जस्ट वांट टू गो बैक टू द प्लेस स्ट्रेट बिकॉज माय फैमिली मस्ट बी वेटिंग। तो वो बेचारा कहता है कि ना नो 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 यू कम। तो फिर हंसने लगा, फिर मुझसे उसने इंटरव्यू लिया, वेयर आर यू फ्रॉम? और जिस वक्त वो चारों तरफ छा गई थी और सर्दी बढ़ने लगी थी, it was ending like तो मैंने देखा कि पूरा दिन ऐसा लग रहा था एक साथ रात होने वाली है अचानक। रात होने वाली है। जाहिर सी बात है कि हम सनसेट के करीब थे और स्टाफ सारा सारी चीजें क्लोज करके सब कुछ चेयर लेफ्ट स्टार स्केटिंग जितनी एक्टिविटीज थी सब बंद कर करा के एक साइड पे जमा हो रहे थे और सिर्फ तुम लास्ट थी जिप लाइन करके आ रही थी और वो बेचारे तुम लोगों की वजह से 2-3 बंदे जो थे उनकी वो तुम्हारे साथ वहाँ पे। But this is really courteous to them, like they just opened it for the single person, for me only. That was really courteous enough. But at the same time, I was regretting. Trust me, जब मैं ऊपर
पहुंच गई थी पीक पर, वो जो जहाँ से जिप लाइन होती है वहाँ पर मैंने 2-3 दफ़ा इंटरनली सोचा कि मैं बोल दूँ बस नहीं, शुड आई गिव अप, क्योंकि मैंने कहा यार नहीं हो रहा मुझसे, नहीं हो पाएगा। मतलब बहुत, एक तो वहाँ पे ऑक्सीजन लेवल गिर चुका था और बहुत बिल्कुल इट वाज जस्ट वाइट एवरीवेयर, कुछ दिख नहीं रहा था और मुझे पता ही नहीं था ये जिप लाइन ये शुरू तो हो रही है लेकिन कहाँ जा रही है वो दिख नहीं रही थी। इट वाज रियली हॉरिबल। मैंने भी ये फील किया कि जिप लाइन का सही टाइम नहीं था कि दिस इज व्हाई ना, दिस दैट इज व्हाई दे क्लोज इट। हाँ एग्जैक्टली, और हम लास्ट जो थे बट ओवरऑल सब अच्छा रहा। मुझे जो है वो सबसे ज़्यादा मज़ा जो है वो रोलर कोस्टर में आया। रोलर कोस्टर इज नो डाउट वेरी बहुत ज़्यादा गुड। थ्रिलिंग और वो था, और मेरे साथ चूँकि अशस था मुझे उसकी फिक्र थी कि वो आगे बैठा हुआ था और गोप्रो जब एंड अगेन वी आर वेरी वेरी लाइक फॉर्चुनेट अबाउट कि उन्होंने हमारी बहुत सारी रिक्वेस्ट को कि बच्चे जो है वो अलाउ नहीं है या कुछ है तो दे कंसिडर्ड इट। एग्जैक्टली। और जैसे आप ये देखोगे बाकी कार जो थी उनके ऊपर वो बच्चे, फोर व्हीलर जो थी, 4 व्हीलर जो हमने ड्राइव की तो उसमें बच्चे जो थे वो नहीं थे, वो मतलब अंडर एज थे, तो उन्होंने कहा कि अलाउ नहीं है, लेकिन हम लोगों की हाँ रिक्वेस्ट दे पे कंसिडर्ड इट। दे कंसीडर, और ख़ास तौर पर बच्चों का उन्होंने ख़ास ख्याल रख के एक बंदा हमारे साथ किया, और वो जो हम लोगों ने दोनों ने अपनी काश कि वो अच्छे तरीके से कैप्चर होती है हमारी रेस, और बहुत मतलब बहुत ज़्यादा मतलब इट वाज रियली एडवेंचरस, या बहुत इट्स ज़्यादा रियली adventurous था, फनफुल। और बहुत मतलब एक मतलब लाइफ में हम लोग पहली दफ़ा कर रहे थे, बड़ा यूनिक एक्सपीरियंस था और अच्छा लगा। And thankfully we got to see all the activities, all like which we were actually not thinking, were not planned for, लेकिन वो हो गई सब अल्हम्दुलिल्लाह। It was इतनी good. स्नो में हम अपने वॉक के अंदर जब हम चेयर लिफ्ट में बैठ के चारों एक साथ ऊपर गए तब भी नहीं तो यार, भाई सच्ची what बात है कि centigrade, what centigrade was that? I think -12 or -16. -10 के अंदर था, Okay. बट -10 क्या +10 की आदत नहीं है हम अरे लोगों यार वही तो को, और मतलब मैंने ऊपर से सोचा ही नहीं था कि एक्टिविटी हो सकती है। एग्जैक्टली ऊपर से ये कि पूरा चेयर लिफ्ट पे हम लोग यार ऊपर हवा में, मैं समझता हूँ कि कोई 100 फीट या 150 फीट के ऊपर थे हम लोग हवा में, और पूरा ओपन था यार, बच्चे साथ थे, काफ़ी अच्छे बात वेरी नाइस एक्सपीरियंस यार चेयर लिफ्ट थोड़ा का तो। डर भी लग रहा था, तो थोड़ी मिक्स फीलिंग थी कि डर भी रहे थे और एक्साइटेड भी थे, और You know what I really liked about that specific event कि उसमें ना हल्का हल्का सूरज था तो बड़ा कोई अच्छा एक व्यू रहा उसका, और हल्की हल्की जो है वो ठंडक भी लग रही है, और एट द सेम टाइम सूरज की जो एक हल्की सी तपिश आ रही थी वो बहुत अच्छी लग रही थी। तो वो बहुत मज़े का रहा एकदम, बहुत ज़्यादा इतनी ठंड नहीं लगी कि बिल्कुल आप इंजॉय ना कर सकें, तो इट वॉज़ रियली फन। तो चलें फिर आज के लिए देखते हैं what activities we're gonna catch, and we will try to do as much as we can before 5 at least, right? So let's see. कितनी प्यारी फील थी उसके ऊपर, बीच बीच में बर्फ पड़ी हुई है, how cute is that? कहीं जंगलात में हम खो चुके हैं गाबाला के, and this is some seven rivers, 7 waterfalls which is called Seven Gozal. Hello, how are you? You say something? Ooh. And he's open guys, he's open. I just scared you. Okay, so we are going to climb the 7 beauties, the 7 gazelle, at the waterfall flow from the highest peak of the mountains, among the most famous tourist attractions. This is one of the waterfall, I guess. We are going up. Let's go. Let's go. Below the mountain, only 2 waterfalls are visible. hey, राइट हैंड साइड से स्ट्रेट जाओ। One has to climb the wooden stairs to see the other 5 waterfalls, which takes a little physical efforts, of course. हाँ नहीं यहाँ सब गाय है, यहाँ कुछ नहीं होगा, चलते जाओ।
से भी उतर के केयरफुल जाने का बेटा, कुछ बहुत जोर से लग रही है। है। हाँ ये भी है नीचे तक जाने का, बहुत डेंजरस है। 7 वाटरफॉल वाटरफॉल का एरिया है, बहुत ऊपर है, नहीं चला जा रहा। आधे ही रास्ते में मेरी और दन्या की हालत ख़राब हो चुकी है। मैं तो गिर गई हूँ बहुत बुरी। हाँ, कोशिश करते हैं ऊपर तक जाने की, देखते हैं कितना होगा। Oh, we gonna go meet there. रुक जाओ। Ashish, don't get excited, please. But the mysterious side awaits you if you just do a little courage. अगर आपके अंदर इतना स्टेमिना नहीं है तो I would not recommend you to climb up to the end, because it is really dangerous. At the same time, needs a lot of the physical efforts. सब उसके नीचे जमा हुआ है वो देखो। अच्छा रन नहीं करो। नहीं आप डर क्यों रहे? गिरेंगे इसलिए कभी जा तो सकता है। जाओ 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 जाओ। नहीं नहीं जान पर खेलकर, खतरों पर खेलकर हम कर रहे हैं कवरेज। करो, ये वो है तो वो दब नहीं करो, ये तो सारा उसका वो है। This is the peak of this mountain and definitely worth coming to see this frozen waterfall. Here? हाँ हाँ हाँ, नहीं जाएगा। Make sure of the gloves, okay? प्ले भी कर रही है। Beautiful waterfall right on the top of the what is that? Gabala mountain. I'm going down. Mama, I see it. It has this lovely view all around. Wonderful. Huh? no joke, actually. We gotta go from there till where? Oh goodness, I don't know. Somewhere. नहीं फास्ट की जरूरत नहीं है। हाँ हाँ, इधर आ जाओ। आराम से दोनों से छोड़ना वोड़ना नहीं। आशास हाथ बिल्कुल नहीं उठे तुम्हारा। Now this is a dangerous place to fall. आशास प्लीज, आशास आराम से। सुने आप आशास को पास रहे यार। Guys, can you see? Oh my goodness, we have to meet to those stairs. And okay, this is dangerous, okay? Careful. No, this is a broken step. I'm not ready about myself. The only thing is I'm worried about you. But we have to go to some other spots as well, so let's be just quick. Okay, we're walking through that wooden bridge. Ooh. This is amazing and lovely. Dayan, be careful, beta. Take small steps. So if you are an adventurous person, you like adventure, so this place definitely meant for you to check up with. And it will give you a vibe of climbing a mountain, like hiking. Stay tuned for more activities. Thanks for watching. I have done it.